कहाँ रह गए वो पेट्रोल आई? हाँ लाई थे। हेलो ये सारे यहाँ कहाँ से आए गए जल्दी बाबू? अरे बड़ा खांसी आओ था मेरे उस्ताद। इतना तेज खासा थे। जा जा जा। अरे वहाँ पहुँच गए रे इतना जल्दी? हाँ बनाई थी बनाई थी। बहुत बुरा यार बाहर हुआ था बाबू। अरे कहाँ गए रे? हाँ बनाई थे। अरे सारे यहाँ कहाँ से आए गए रे अचानक से? तब तो बनाई ठीक है। नहीं तबे तबा नहीं ठीक है, दवाई लावे तो यहाँ उड़ा था धाए धाए। जा नीचे। अरे वो है सीधा हो। अरे कवन मियारी कुदरा चला तो कौन तुम्हारा खांसी हुए रे इतना भाई भी खांसी? कहीं तो तब तो बनाई ठीक है। तो दवाई ले जाओ ना पागल। अरे कहाँ तो ओ अल्ले वो है पहुंच गया बाबू। अरे तो कितना उड़त है यार। तू ही बनाई दियो। अरे तो तू ही बनाई दो। दवाई वाई ले जाओ करी। दवाई वाई ले आई मुझे। ले आवे तो हमें छुट्टी दे दो घरे चला जाही। ओ एकर कौन खांसी होते? जा पहले बाबू दवाई ले आओ, काम संझा ले हुए। उतर और ऊपर आई जाओ कौन यहाँ खांसत है? घर में छोड़ दो। अरे भग हम घरे जा चला जाए तो चला जा। छोड़ दो। अरे तो नीचे बा पहुंच गया बाबू। चल बाबू चल, हम ही छोड़ी आई भैया थोड़ा चलिए। काम नहीं कर सकते। अरे चल कहाँ? अरे यार उतर वहाँ कहाँ पहुंच जाते? उतर। चप्पल लिया। हाँ चप्पल ले पहन। चल कौन साथे कह दूं चला जाही। हाँ बाबू तो छोड़ा दी हम। अरे कहाँ गए बाबू? अरे ऊपर कहाँ पहुंच गए हो यार? अरे आई उतरो। देखो हाथे ना उतरत का है। अरे बाबू इतना तेज पेड़ चढ़ी जाता है। उतरो। चलो यार तो इलाज कराई लाई। उतरो यार, गोदिया तो लेके जा रहा है। अरे बड़ा भयंकर उड़ा था बाबू। निकलो खासे हो ना। चलो तुम्हें गाड़ी बैठाई दी तो और दवाई हो जाए। अरे हो चलो साल झंझट जाए अपन काम देखी। खा था धाए सा